गाना से। फ्रेंड्स, गोलोक एक्सप्रेस में हर त्यौहार की इम्पोर्टेंस को बताते हुए भक्ति के साथ जोड़ा जाता है। गोलोक एक्सप्रेस से ही जाना कि हम अपनी संसारिक ड्यूटीज़ को, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को निभाते हुए कैसे भक्ति के साथ जुड़ सकते हैं, प्रभु के साथ कनेक्ट हो सकते हैं और अपने मानव जीवन को सार्थक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, नवरात्रों के शुभ अवसर पर आप सबको गोलोक एक्सप्रेस की तरफ से और मेरी तरफ से नवरात्रों की हार्दिक शुभकामनाएं। हैप्पी नवरात्रास टू ऑल ऑफ यू। फ्रेंड्स, ये तो आप सब जानते ही हो कि नवरात्रे क्यों मनाए जाते हैं। माँ दुर्गा ने दुष्टों का नाश करने के लिए कई रूप धारण किए। माँ दुर्गा ही आदि शक्ति हैं। नवरात्रों में 9 दिन तक देवी के अलग अलग रूपों की पूजा की जाती है। तो फ्रेंड्स, मैं अपने भाव कुछ पंक्तियों के माध्यम से अपने गुरुजनों को और गोलोक एक्सप्रेस को डेडिकेट करते हुए आपसे शेयर करना चाहती हूँ। आए जी आए, मेरी माँ के नवरात्रे आए, हर तरफ से मेरी माँ के जयकारों की आवाज़ आई। जय माँ जय माँ जय जय माँ, जय माँ अम्बे जय माँ जगदम्बे, जय माँ अम्बे जय माँ जगदम्बे। महिषासुर को मारने वाली, चंड मुंड को सहारने वाली, तू ही चामुंडा तू ही रुद्रानी, खड़ग खप्पर धारने वाली, काली तेरे रूप से काल भी घबराए। आए जी आए, मेरी माँ के नवरात्रे आए, हर तरफ से मेरी माँ के जयकारों की आवाज़ आए। जो कोई माँ को सच्चे मन से ध्याता, उसको ना कोई कष्ट सताता। हम तो बालक और तुम हमारी माता, हम तो बालक और तुम हमारी माता। नाचो गाओ मौज मनाओ, मैया का जयकारा लगाओ। जो करता माँ की जय जयकार, उसका हो जाता कल्याण। आए जी आए, मेरी माँ के नवरात्रे आए, हर तरफ से मेरी माँ के जयकारों की आवाज़ आए। दुनिया कहती जय हो माँ जय हो, तेरी सदा ही जय हो। जय हो माँ जय हो, तेरी सदा ही जय हो। जिसके सिर पर हाथ माँ का, जिसके सिर पर हाथ माँ का, वो ना घबराए, वो ना बहके, वो ना भटके। जो श्रद्धा से विश्वास से माँ को ध्याए, वो तूफानों में किनारा पाए। आए जी आए, मेरी माँ के नवरात्रे आए, हर तरफ से मेरी माँ के जयकारों की आवाज़ आए। नवरात्रों में अखंड ज्योत जगाई है जाती, कन्या पूजन किया है जाता, हलवा पूरी का प्रसाद दिया है जाता। माँ और भक्तों का जग में होता बड़ा ही निर्मल नाता। माँ और भक्तों का जग में होता बड़ा ही निर्मल नाता। आए जी आए, मेरी माँ के नवरात्रे आए, हर तरफ से मेरी माँ के जयकारों की आवाज़ आए। तू ही माँ वैष्णो, तू ही माँ चिंतपूर्णी, तू ही काली, तू ही नैना देवी, तू ही मनसा देवी, तू ही अम्बे रानी, तू ही दुर्गे, तू शेरा वाली। जय माँ जय माँ जय जय माँ। आए जी आए, मेरी माँ के नवरात्रे आए, हर तरफ से मेरी माँ के जयकारों की आवाज़ आए। जयकारे जयकारे, जगत माँ जगदम्बे तेरे जयकारे। जयकारे जयकारे, जगत मात जगदम्बे तेरे जयकारे। जयकारा शेरा वाली माई का, बोल साचे दरबार की जय।
जय माता की। ना शस्त्र पर ना शास्त्र पर, ना धन पर ना ही किसी युक्ति पर, मेरा जीवन तो आश्रित है प्रभु केवल और केवल आपकी कृपा शक्ति पर। गोलोक एक्सप्रेस में आइए, अपने दुख दर्द भूल जाइए, ABCD की भक्ति में लीन होकर नित्य आनंद पाइए। घर घर मंदिर, हर मन मंदिर, busy through the body, free as a soul, हरि हरि बोल, हरि हरि बोल। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरि हरि बोल, हरि हरि बोल। थैंक यू एवरीवन।